आई होप अच्छा वीडियो आए रिकॉर्डर से। लेट्स टेक अ स्मॉल राइड ऑन GT650। बाय द वे ये मेरी बाइक है, दिखती है थोड़ा गंदा है, तो मैनेज कर लेना भाई। गंदा है भाई, बारिश इतना ज़्यादा आ रहा था और हम तो ऑफ रोडिंग ही करते रहते भाई, पता नहीं क्यों GT लेके ऑफ रोडिंग कर रहे हैं। बस कल से ले लेना चाहिए था मेरे को।